अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल उसामा के बर्ड्स। ओहो, ज़्यादा भूख लगी है क्या? काटने शुरू कर दिया आपने? अच्छा, तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप एक भाई ने कमेंट किया था कि जो है आप इनको फ़ीड वगैरह का इस्तेमाल करवाते हैं या नहीं करवाते। तो वो जो है आज सबसे पहले जो है मैं आपको अपनी वो फ़ीड का स्टॉक दिखाता हूँ, ताकि बाकी दोस्तों का वहम निकल जाए कि इनको सिर्फ देसी चीज़ों पर नहीं, इनको फ़ीड का भी इस्तेमाल करवाया जाता है। लेकिन वो फ़ीड की दूसरी फ़ीड नहीं है जो बाज़ार से मिलती है इनके लिए। वो फ़ीड जो है वो मैंने खुद बनवाई है गल्ला मंडी से। वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी। दोस्तों ये है मकई का दलिया। तो ये जो है मैं गल्ला मंडी से मकई ख़रीदी थी। मकई ख़रीद के इसका मैंने खुद दलिया करवाया है। वहाँ पे मुख्तलिफ़ क्वालिटीज़ की मकई होती है। ये पूरा थैला देखें भरा हुआ पड़ा है। तो ये चीज़ें भी इनको यूज़ करवाता हूँ मैं, उसके साथ साथ इनको देसी चीज़ें भी यूज़ करवाता हूँ। तो दोस्तों वहाँ पे मुख्तलिफ़ तरह की क्वालिटीज़ पड़ी हुई थी, 40 रुपये किलो, 50 रुपये किलो, 60 रुपये किलो। तो मैंने जो है बेहतर क्वालिटी की मकई ली है। तो ये बनी थी 900 रुपये की 15 किलो। ये मैंने 60 रुपये के हिसाब से ली थी किलो। और अगर वैसे आप ये जो परिंदों की दानों वगैरह की शॉप बनी होती है वहाँ से 90 रुपये किलो रेट है। तो ये जो है मैंने 60 रुपये किलो ली है और 900 रुपये की 15 किलो मकई बनी है साबत। और 80 रुपये मैंने चक्की वाले को दिए हैं, तो उसने मुझे दलिया बना दिया है। मतलब कि आप ये कह लें चलो 1000 रुपये में जो है 15 किलो दलिया तैयार हो गया था मेरा। और उसके अलावा एक बोरी गंदम की रखी हुई है मैंने, अब उसका दलिया करवाना है। और एक जो है बोरी हम बाजरे की रखेंगे। इन तीन चीज़ों को मिक्स करके हम सर्दियों की फ़ीड इनकी मुकम्मल हो जाएगी। मकई का दलिया तो ओके हुआ पड़ा है। तो अब जो है गंदम का दलिया करवाना है और बाजरा लेना है। बाजरा जो है इन तीनों को मिक्स करेंगे और उस पर मैं डिटेल से वीडियो बनाऊंगा। ये सिर्फ मैंने आपको फ़िलहाल दिखाया है कि मैं अपनी मुर्गियों को सर्दियों में क्या यूज़ करवाऊँगा। तो दोस्तों ये चीज़ें आ गई हैं मेरे पास जो मैंने आज अपने परिंदों को डालनी है। ये है भिगोई हुई रोटी। इसका तकरीबन वज़न 2 से 2.5 किलो आसानी से है इस रोटी का वज़न। उसके बाद ये अंडों के छिलके हैं। ये मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई थी कि कैल्शियम की कमी को कैसे पूरा किया जा सकता है मुर्गियों की। तो उसके लिए आप अंडों के छिलकों का इस्तेमाल करवा सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, ठीक है ना। कैल्शियम पाउडर लेने से अच्छा है कि आप इनको जो है सस्ते में भी इलाज करें और इनका बेहतरीन इलाज भी करें। इससे कहीं ज़्यादा अच्छी कमी पूरी हो जाएगी कैल्शियम पाउडर की निस्बत। और उसके बाद है ये एक जो है तकरीबन ये 1.5 पाव के करीब जो है मकई होगी। तो ये जो है हमने इनको 3 चीज़ें जो है डालनी हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। इनको मिक्स कर लूँ एक दफ़ा और फिर मैं आपको दिखाता हूँ अपने बर्ड्स को खिलाकर। दोस्तों अंडे के छिलके जो हैं मैंने इसमें जमा कर लिए हैं और ये भी बेसब्री से खाने के लिए आ गए हैं। अगर आप इनको वैसे डालेंगे अंडों के छिलके, तो मैंने एक वीडियो में भी इस तरह ट्राई किया था, तो ये वैसे इतने शौक़ से नहीं खाते, तकरीबन वेस्ट कर देते हैं। तो आप इनको भी भिगोई हुई रोटी के अंदर ही डाल के इस्तेमाल करवाएँ, वो काम सेट रह जाता है। और दोस्तों कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, तो बाज़ का आपका परिंदा जो होता है वो सुस्त होता है, उसको ज़ाहरी तौर पे ना नज़ला ज़ुकाम होता है ना बुखार होता है। तो आपको समझ नहीं आ रही होती कि हमारे परिंदे को है क्या। तो असल में होता ये है कि जो परिंदे होते हैं ना, इनको बाज़ का जो है मल्टीविटामिन्स की कमी हो जाती है, कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिस वजह से जो है ये सुस्त फिर रहे होते हैं और इनकी हड्डियाँ जो होती हैं वो कमज़ोर रह गई होती हैं, क्योंकि उनको बेहतर तरीके से जो है नशरमानी मिली होती। तो आपने जो है उनको ना मल्टीविटामिन्स यूज़ करवाने हैं, तो जो है उनमें काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आएगी और वो खाना पीना भी स्टार्ट कर देंगे और पहले से ज़्यादा सेहतमंद भी हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कीजिएगा और हमारे चैनल उसामा के बर्ड्स को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।